अब आ जाते हैं हम लोग हर्ट साउंड। हर्ट साउंड को थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि हर्ट साउंड होता क्या है और कैसे आता है। बेसिकली चार हर्ट साउंड होते हैं, लेकिन हम लोग के काम और एक्चुअली सुनने में इन जनरल दो ही हर्ट साउंड हम लोग डिस्कस कर रहे होते हैं, तो हम लोग भी अभी भी दो ही डिस्कस करेंगे। ठीक है, द हर्ट साउंड लव, जिसको फर्स्ट हर्ट साउंड करें, द फर्स्ट हर्ट साउंड लव इज fairly loud and due to the closure of arterioventricular valves, this corresponds with the start of ventricular systole। ठीक है, तो फर्स्ट हर्ट साउंड जो लब है ये अच्छे से सुनाई देता है, फेयरली लाउड, लाउड इनफ होता है, यानी आप सुन सकते हैं। ड्यू टू क्लोजर ऑफ आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व दिस कॉरेस्पॉन्ड विद द स्टार्ट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अब हार्ट का डायग्राम फिर से, आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व है ना, आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व का जब क्लोजर होगा, क्लोजर ऑफ आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ये ना आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व है, इसी की बात की जा रही है। इसको हम लोग आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व कहते हैं। क्यों? क्योंकि आर्ट्रिया है और वेंट्रिकल्स है, आर्ट्रिया है और वेंट्रिकल्स है, इस दोनों के बीच में जो वाल्व्स है इसको हम लोग कह रहे हैं आर्टियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ओके, तो ये इसी वाल्व के क्लोजर की वजह से क्या होता है, हम लोगों को लव साउंड सुनाई देता है। अब क्लोजर कब हुआ? आर्टेरियल सिस्टोल, यहाँ पे ये ब्लड आया तो क्लोज होगा, तब तो यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्शन होगा, यहाँ पे सिस्टोल होगा। सेकेंड sound is softer due to closure of aortic and pulmonary valves, this corresponds with ventricular diastole। तो ventricular diastole अब होता क्या है कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे पल्मोनरी एओर्टा निकल, पल्मोनरी आर्टरी निकल रहा था यहाँ, और यहाँ पे एओर्टा निकल रहा था। अब यहाँ पे भी होते हैं वाल्व, ठीक है, ये वाल्व जो होते हैं ये पल्मोनरी ट्रंक के और एओर्टा के, यहाँ पे भी होते हैं वाल्व, ठीक है, सेमी लूनर वाल्व्स एक्चुअली वो होते हैं। ठीक है, उन वाल्व्स के क्लोजर के वजह से हम लोग को सुनाई देता है क्या, सेकेंड हर्ट साउंड डब इज सॉफ्टवेयर ड्यू टू क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व, जिसको हम लोग सेमिनुलर वाल्व से भी डिस्कस कर लेते हैं। दिस कॉरेस्पॉन्ड्स विद वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ओके, तो हम लोग इतना तो समझ गए कि हो क्या रहा है कार्डियक साइकिल में हर्ट साउंड। अब एक कंसेप्ट आता है क्या, कार्डियक आउटपुट का। ये क्या है, तो इट इज द अमाउंट ऑफ ब्लड इजेक्टेड फ्रॉम द ईच वेंट्रिकल्स एवरी मिनट, इट इज एक्सप्रेस इन लीटर पर मिनट, यानी एक मिनट में कितना ब्लड, हाउ मच ब्लड इजेक्टेड फ्रॉम ईच वेंट्रिकल्स, यानी ए पर वेंट्रिकल से कितना ब्लड इजेक्ट हो रहा है। ये कार्डियक आउटपुट निकालते कैसे हैं, इसका एक फॉर्मूला है कार्डियक आउटपुट, ये स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट रेट। स्ट्रोक वॉल्यूम 70 ml होता है, एक फाइंड किया हुआ डेटा है, तो इसमें हम लोगों को कुछ ढूंढना नहीं है, ऑलरेडी हम लोग को पता है कि 70 ml होता है। और एक एवरेज हार्ट रेट हम लोग 72 लेके चलते हैं, ठीक है, कि एक एवरेज हार्ट रेट हम लोग 72 लिए। इस दोनों को जब हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो हम लोग ये नंबर मिलता है 5040 ml पर मिनट। जब इसको हम लोग लीटर में चेंज करें तो अप्रॉक्स इसको हम 5 लीटर पर मिनट कहते हैं। यानी अगर आपका क्वेश्चन अगर आपको मिल जाए कि कार्डियक आउटपुट कितना होता है पर मिनट, कार्डियक आउटपुट मिनट में ये यहाँ पे है ना, अब इसी को अगर आर में पूछ ले, ठीक है, तो उस वक्त क्या करना होगा, फिर ये 1 मिनट का है कोई बात नहीं, इसको फिर 60 मिनट हो रहा है मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, ये सारा कंडीशन है। अब क्या है, नॉर्मल कार्डियक आउटपुट 5 लीटर होता है पर मिनट। ड्यूरिंग एक्सरसाइज ये एक्सीड हो सकता है, अब नॉर्मल कंडीशन है, कोई रेस्टिंग कंडीशन है नॉर्मल, जहां पे हार्ट रेट एकदम 72 है वहां पे तो ठीक है। अब एक्सरसाइज कोई कर रहा है तो ये रेट बढ़ेगा, बिल्कुल ये 72 बीट्स पर मिनट जो है ये नंबर इंक्रीज करेगा, ये नंबर इतना इंक्रीज कर जाएगा कि वो 25 लीटर्स पर मिनट जा सकता है। ठीक है, अब एथलीट्स में क्या होते हैं, जो फिजिकली एक्सरसाइज कर रहे होते हैं उनमें, और हार्ट में भी उनके चेंजेस हो गए होते हैं, हार्ट का साइज में डिफरेंसेस आते हैं। एक नॉर्मल पर्सन जो घर में बैठ के एकदम सेडेंटरी लाइफस्टाइल एंजॉय कर रहा है, और एक पर्सन जो एक फिजिकली एक्टिव है और हार्ड वर्क कर रहा है, फिजिकल हार्ड वर्क कर रहा है ना, जो फिजिकल हार्ड वर्क कर रहा है,
ठीक है। तो उसके हार्ट में भी चेंज हो, एक्सरसाइज वगैरह बात हो, तो एथलीट्स वाले कंडीशन में ये 35 लीटर पर मिनट तक जा सकता है। ठीक है। अब स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? तो स्ट्रोक वॉल्यूम इज डिटरमाइंड बाय द वॉल्यूम ऑफ ब्लड इन द वेंट्रिकल्स इमीडिएटली बिफोर दे कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज वेंट्रिकुलर इन डायस्टोल VEDM, जिसको हम लोग प्रीलोड भी कहते हैं। अगर आप लोग कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को बहुत ही अच्छे तरीके से जब स्टडी करेंगे ना, ये प्रीलोड आफ्टर लोड ये सारे कंडीशंस भी देखने को मिलता है। फिलहाल तो हम लोग प्रीलोड समझ लेते हैं। तो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम इज डिटरमाइंड बाय वॉल्यूम ऑफ ब्लड इन द वेंट्रिकल्स इमीडिएटली बिफोर दे कॉन्ट्रैक्ट, यानी वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन से इमीडिएटली पहले जो वॉल्यूम होगा, ठीक है, इमीडिएटली बिफोर दे कॉन्ट्रैक्ट, है ना, यानी कॉन्ट्रैक्शन से पहले वेंट्रिकल्स में जो वॉल्यूम होगा ब्लड का, वो वॉल्यूम को हम लोग कह देंगे क्या? प्रीलोड। ये प्रीलोड है ना, यही प्रीलोड कहते हैं इसको। इस प्रीलोड को हम लोग स्ट्रोक वॉल्यूम भी कहते हैं। तो अब हम लोग कार्डियक आउटपुट समझ गए। अब प्रीलोड या फिर ये स्ट्रोक वॉल्यूम किन किन चीजों से इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है। तो फैक्टर्स अफेक्टिंग प्रीलोड, ठीक है, यानी स्ट्रोक वॉल्यूम एक्चुअली, है ना। तो ये सारी चीजें इन्फ्लुएंस होता है किस चीज से? वेनस रिटर्न से, ठीक है। अब ब्लड वेनस रिटर्न क्या है? तो एक बहुत ही सिंपल तरीके से इसे समझे कि हार्ट से जो ब्लड बाहर गया है, हार्ट से जो ब्लड बॉडी में अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हुआ, अलग अलग बॉडी ऑर्गन्स में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, वो रिटर्न भी तो आएगा हार्ट में पंप होने के लिए, तो वो वेनस सिस्टम के थ्रू आता है रिटर्न। तो वेनस सिस्टम के थ्रू जो ब्लड रिटर्न हार्ट में आता है उसको हम लोग कहते हैं वेनस रिटर्न। अब ये वेनस रिटर्न किन किन चीजों से इंफ्लुएंस हो रहा है? पहला, पोजीशन ऑफ बॉडी। अब कहने का मतलब है कोई पर्सन है जो प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग कंडीशन में, कोई पर्सन है जो प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग कंडीशन में, वहां पे क्या होगा? उसका वेनस रिटर्न कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बॉडी को एंटी ग्रेविटी काम करना है, ग्रेविटी नीचे की ओर खींच रहा है और हार्ट ऊपर है ना। तो क्या कर रहा है? जो नीचे वाला बॉडी का लोअर और बॉडी पार्ट्स से जो ब्लड है उसको ऊपर पहुंचाना है और ग्रेविटी नीचे है, और बॉडी बहुत देर से खड़ा है, हार्ट हमेशा ऊपर है। तो ये एंटी ग्रेविटी वाला प्रॉपर्टी की वजह से, एंटी ग्रेविटी कंसेप्ट की वजह से क्या होगा कि वेनस रिटर्न कम हो जाएगा। वही अगर बॉडी अगर उल्टा कर दें, वेनस रिटर्न बढ़ जाएगा, खतरनाक हो सकता है, वो अलग कंडीशन है। फिर स्केलेटल मसल पंप। अब स्केलेटल मसल्स है, वहां पे उसके पंप की वजह से अब किस तरीके से होता है, उसमें सोलियस मसल्स का क्या रोल होता है बेसिकली कि हम लोग के लेग्स में, हम लोग के लेग में एक मसल होता है जिसको हम लोग कहते हैं सोलियस मसल, उसका नाम है। उस सोलियस मसल के वजह से, है ना, ये ब्लड का वेनस रिटर्न है वो इन्फ्लुएंस होता है। अगर वो पंप अच्छा कर रहा है तो वेनस रिटर्न अच्छा होगा, वेनस रिटर्न अच्छा होगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम अच्छा होगा, ठीक है। रेस्पिरेटरी पंप वही चीजें हैं। ब्लड वॉल्यूम, अब पर्सन है किसी का ब्लड वॉल्यूम ही कम है, तो ब्लड वॉल्यूम कम है तो अब आर्टेरियल सिस्टम में भी जाना है उसको, वेनस सिस्टम में भी जाना है, तो क्या होगा? वेनस रिटर्न कम होगा, वेनस रिटर्न कम होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम उस पर्सन का कम होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम कम होगा तो कार्डियक आउटपुट भी कम हो जाएगा। तो यही सारी चीजें इन्फ्लुएंस करती है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा रेस्पिरेटरी पंप को देख लेते हैं, ये क्या है। ड्यूरिंग inspiration, chest expansion create negative pressure within the thorax, assisting the flow of blood towards the heart from the head and arms. Okay, जब हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ेंगे तो बहुत ही डिटेल तरीके से मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि ये कैसे निगेटिव प्रेशर किस तरीके से काम करता है उसमें, और भी क्या क्या फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करती है इस निगेटिव प्रेशर में, वो हम देखेंगे। अब ये क्या है? तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, जब इंस्पिरेशन कर रहे होते हैं तो चेस्ट एक्सपैंड करता है, और उस एक्सपेंशन की वजह से क्या होता है? यहाँ पे नेगेटिव प्रेशर बनता है। फिलहाल इतना ही समझते हैं। तो नेगेटिव प्रेशर बनता है विद इन द थोरैक्स, वहां पे थोरैक्स यानी लंग्स में, वहां पे नेगेटिव प्रेशर बनता है। अब उस नेगेटिव प्रेशर की वजह से क्या होगा कि ब्लड टुवर्ड्स द हार्ट फ्रॉम द हेड एंड आर्म्स। ये रेस्पिरेटरी पंप ये ऐसा है कि जो बॉडी में अलग अलग आर्म्स में, हेड में, यहाँ पे जो ब्लड है स्प्रेड है, इस नेगेटिव प्रेशर की वजह से क्या होगा कि एक तरह का नेगेटिव प्रेशर होगा जो ब्लड को एक तरह से अट्रैक्ट कर रहा होगा, आसान भाषा में समझे, और इसको कहाँ ला रहा होगा? हार्ट में। बस यही है रेस्पिरेटरी पंप। अब आ जाते हैं वेनस रिटर्न को थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। वेनस रिटर्न इज अ मेजर डिटर्मिनेंट ऑफ कार्डियक आउटपुट एंड द हार्ट नॉर्मली पंप आउट ऑल द ब्लड रिटर्न टू इट। ओके, तो वेनस रिटर्न जो है ना, ये क्या है कि मेजर डिटर्मिनेंट है कार्डियक आउटपुट का। जाहिर सी बात है कि वेनस रिटर्न बढ़ेगा तो प्रीलोड बढ़ेगा, प्रीलोड बढ़ेगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा। यानी एक वेनस रिटर्न अगर कम हो जाए, ये कम हो जाए,
आगे सारा प्रोसेस कम हो जाएगा, यानी वो वॉल्यूम जो है, वो नंबर जो है कार्डियक आउटपुट का, जो 5 लीटर पर मिनट जो वो हो रहा है, वो नंबर कम जाएगा। क्यों? क्योंकि वेनस रिटर्न अगर कम गया, यही अगर बढ़ जाए एथलीट वगैरह कंडीशन में या एक्सरसाइज वगैरह में वेनस रिटर्न बढ़ता है, तो फिर ये सारा प्रोसेस कार्डियक, एंड रिजल्ट ये है कि कार्डियक आउटपुट बढ़ जाता है। तो क्या है? वेनस रिटर्न इज अ मेजर डिटर्मिनेंट ऑफ कार्डियक आउटपुट एंड द हार्ट नॉर्मली पंप आउट ऑल द ब्लड रिटर्न टू इट। ठीक है, यानी जो भी ब्लड आया होता है उसको बाहर पंप किया जाता है। द ब्लड रिटर्न टू हार्ट असिस्टेड बाय वेनस वाल्व्स, ठीक है, डिस्पाइट अपोजिशन फ्रॉम ग्रेविटी बट हेल्प बाय कॉन्ट्रैक्शन ऑफ स्केलेटल मसल्स एंड रेस्पिरेटरी पंप। रेस्पिरेटरी पंप अभी समझ गए। अब स्केलेटल मसल्स इसको समझते हैं, उससे पहले समझते हैं वेनस वाल्व को। क्या है कि जब हम लोग लेग देखते हैं, है ना, यहाँ पे लेग का एग्जांपल हमको काफी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। मान लेते हैं किसी पर्सन का एक लेग है, ठीक है। अब यहाँ पे जो आर्टेरियल सिस्टम ब्लड लेके आया है, फॉर एग्जांपल आर्टेरियल सिस्टम यहाँ पे ब्लड लेके आया है ना, यहाँ पे ये ब्लड लेके आया, और वेनस सिस्टम क्या करेगा? ब्लड को फिर वापस ले जाएगा। ओके, ये वापस ले जाएगा, यानी यहाँ से जो ब्लड आया, ये ब्लड आया जो है ना, ये ब्लड, इस ब्लड को कौन है? ये वेनस सिस्टम के थ्रू वापस जाएगा। यानी वेनस सिस्टम, यानी यहाँ पे क्या होगा? वेन्स होंगे। तो उस वेन्स में एक्चुअली होता क्या है? तो होता है, जब हम लोग वेन्स को थोड़ा डिटेल में देखते हैं, है ना, तो उसमें हम लोग को मिलता है वाल्व्स। ठीक है, ये कुछ ऐसे वाल्व्स होते हैं। अब होता क्या है, पहले एक और चीज देख लेते हैं इस सोलियस मसल्स के बारे में। जो हम लोग कहते हैं ना ये स्केलेटल मसल्स, उसमें हम लोग बात कर रहे थे खासकर सोलियस मसल्स के। सोलियस मसल इज सेकंड हार्ट ऑफ ह्यूमन बॉडी। बेसिकली क्या करता है, यहाँ पे जो मसल्स है, सोलियस मसल लेग की बात कर रहे हैं यहाँ पे, जो सोलियस मसल हम लोग को मिलेगा, वो मसल क्या करता है? कॉन्ट्रैक्शन करवाता है। उस कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या होता है? ब्लड ऊपर की ओर पंप होता है। यानी जो ग्रेविटी ब्लड को नीचे खींच रहा था, अब ये सोलियस मसल थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्शन होता है, उस कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या होता है? ब्लड ऊपर की ओर पुश होता है। अब यहाँ पे हम लोग जिस वाल्व्स को डिस्कस करते हैं उसको डिस्कस करते हैं, क्योंकि अब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होता है, ब्लड थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन ग्रेविटी तो फिर इसको नीचे ले आएगा। अब यहाँ पे वर्क आ जाता है किसका? वाल्व्स का। ये वाल्व्स क्या काम करते हैं? ब्लड जब ऊपर गया थोड़ा सा क्लोज हो जाएगा, अब ये ऊपर जो ब्लड गया वो नीचे नहीं आएगा। फिर क्या है, अगली बार जो कॉन्ट्रैक्शन थोड़ा सा ओपन होगा, अगली बार कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ब्लड ऊपर गया, बंद। यानी ये सारा प्रोसेस कंटिन्यू होते होते एंड में कहाँ ब्लड पहुंच रहा है? हमको ब्लड को कहाँ पहुंचाना है? हार्ट में। तो ब्लड हार्ट में पहुंच जाएगा, बिल्कुल। अब क्या है कि कार्डियक आउटपुट जब हम लोग देख रहे थे, तो उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज था जिसको हम लोग कह रहे हैं हार्ट रेट, है ना। ये क्या है? इट इज अ मेजर डिटर्मिनेंट ऑफ कार्डियक आउटपुट। जैसी सी बात है कि जैसे हम लोग कह रहे थे कि वो वेनस रिटर्न, है ना, वेनस रिटर्न जैसे इन्फ्लुएंस हो रहा था, अब ये हार्ट रेट अगर चेंज हो जाए तो भी कार्डियक आउटपुट चेंज होगा। क्यों? क्योंकि वेनस रिटर्न तो स्ट्रोक वॉल्यूम को चेंज कर रहा था, है ना, वो इन्फ्लुएंस कर रहा था स्ट्रोक वॉल्यूम। हार्ट रेट क्या है? वो खुद मल्टीप्लाई कर रहा है। अब सोचें कि स्ट्रोक वॉल्यूम मान लेते हैं कि 72 था, ठीक है। अब यहाँ पे ये नंबर, हार्ट रेट का नंबर अगर बढ़े तो 5 लीटर वाला नंबर भी बढ़ जाएगा। अगर ये हार्ट रेट कम हो जाए तो ये नंबर भी कम हो जाएगा। इट इज अ मेजर डिटर्मिनेंट ऑफ कार्डियक आउटपुट। इफ हार्ट रेट राइजेस कार्डियक आउटपुट इंक्रीजेस। यानी हार्ट रेट बढ़ जाए तो क्या होगा? कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा। इफ फॉल्स कार्डियक आउटपुट डिक्रीजेस टू। अब कार्डियक आउटपुट जो है, अब क्या, हार्ट रेट अगर कम हो जाए तो कार्डियक आउटपुट भी क्या होगा? वो भी कम हो जाएगा। कैसे कम होगा? तो जाहिर सी बात है, कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला क्या था? स्ट्रोक वॉल्यूम, है ना, मल्टीप्लाइड बाय क्या था? हार्ट रेट। अब ये हार्ट रेट बढ़े तो कार्डियक आउटपुट बढ़े, हार्ट रेट कमे तो कार्डियक आउटपुट कमे। बस यही बात है, इसी को समझना है। तो अभी हार्ट रेट कैसे कैसे इन्फ्लुएंस होता है, हम लोग पिछले लेक्चर में थोड़ा सा डिस्कस किए थे, आज बहुत ही डिटेल तरीके से समझेंगे। फैक्टर्स अफेक्टिंग हार्ट रेट, यानी ऐसे क्या क्या फैक्टर्स हैं जो हार्ट रेट को अफेक्ट करते हैं। ऑटोनोमिक एक्टिविटी, यहाँ पे पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का इन्फ्लुएंस था, ठीक है। उस इन्फ्लुएंस की वजह से बढ़ और घट रहा था, तो वो हम पिछले लेक्चर में डिस्कस किए थे, है ना, कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट में। तो अगर आप लोग वो लेक्चर नहीं देखे हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में उस लेक्चर का लिंक है, आप देख सकते हैं। सर्कुलेटिंग हार्मोन्स, इसको थोड़ा सा हम लोग डिटेल देखने की जरूरत है अभी, ये क्या है वो देख लेते हैं। तो सर्कुलेटिंग हार्मोन्स जैसे क्या, कैटेकोलामाइंस, ये क्या है? एड्रेनालिन हो गया या नॉर एड्रेनालिन हो गया, ये क्या करता है? तो इंक्रीज हार्ट रेट,
रिलीज इन रिस्पॉन्स टू स्ट्रेस एंड एक्साइटमेंट। अब क्या है कि कैटेकोलामाइंस रिलीज कब होता है, जब स्ट्रेस होता है और एक्साइटमेंट होता है। और ये जब रिलीज होता है, जब ये कैटेकोलामाइंस रिलीज होता है ना, तो क्या करता है, हार्ट रेट को बढ़ा देता है। यानी जब जब कैटेकोलामाइंस रिलीज होगा तब तब हार्ट रेट बढ़ेगा, और जब जब हार्ट रेट बढ़ेगा तब तक क्या क्या बढ़ेगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा। ठीक है, अब आ जाते हैं T3 और T4, ठीक है, और थायराइड हार्मोन्स को कहते हैं, है ना। T3 और T4 इंक्रीजेस हार्ट मेटाबॉलिक रेट। अब ये हार्ट के मेटाबॉलिक रेट को ही बढ़ा देता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हार्ट रेट बढ़ जाता है। एक है रास, ये क्या, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम है। इसको हम आगे बहुत ही डिटेल तरीके से ब्लड प्रेशर वाले लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो फिलहाल हम इतना समझते हैं कि रास की वजह से क्या होता है, रेगुलेट ब्लड प्रेशर विच कैन अफेक्ट हार्ट रेट। इंक्रीज ब्लड प्रेशर कैन लीड टू इंक्रीज हार्ट रेट। ठीक है, तो इस चीज को बस ऐसा समझिए कि हार्ट रेट को जो है ना यहाँ पे बढ़ जाता है। ठीक है, ब्लड प्रेशर जब बढ़ रहा होता है और ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो हार्ट रेट बढ़ेगा, और रास तभी एक्टिव हो रहा होता है ना। ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए रास एक्टिव होता है, और रास एक्टिव होता है तो क्या होता है, हार्ट रेट बढ़ता है। यानी हॉर्मोन्स हम लोग 1 2 3 यहाँ पे 3 हॉर्मोन्स और भी सिस्टम्स को देख के समझ लीजिए कि हार्मोन किस तरीके से हार्ट रेट को इन्फ्लुएंस करता है। एक्टिविटी एंड एक्सरसाइज, इसको भी डिस्कस कर चुके हैं कि एक्टिविटी और एक्सरसाइज कर रहे होते हैं तो क्या होता है, बॉडी को चाहिए होता है, ऑर्गन को चाहिए होता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का डिमांड बढ़ने के लिए चाहिए वहां से। अब ऑक्सीजन कौन पहुंचाएगा, ब्लड पहुंचाएगा। यानी ऑक्सीजन के डिमांड के बढ़ने की वजह से क्या होता है, ब्लड का डिमांड बढ़ रहा होता है। और ब्लड का डिमांड कैसे फुलफिल हो, चलो हार्ट रेट को बढ़ा देते हैं। अब हार्ट रेट बढ़ेगा तो ब्लड का सप्लाई बढ़ेगा, अब ब्लड का सप्लाई बढ़ा तो ऑक्सीजन का सप्लाई बढ़ेगा। पर यहां तो हार्ट रेट बढ़ रहा है। अब इस हार्ट रेट के बढ़ने की वजह से एक काम तो और हो रहा है ना, कि कार्डियक आउटपुट भी बढ़ रहा है। जेंडर और एज, इसको थोड़ा सा अब हम लोग देखते हैं। तो पहले हम लोग जेंडर में देखते हैं कि किस तरीके से जेंडर इन्फ्लुएंस करता है हार्ट रेट को। जेंडर में भी जैसे जेंडर कैन इन्फ्लुएंस हार्ट रेट इन सेवरल वेज। कैसे कैसे, तो यहाँ पे हम लोग 3 इंपॉर्टेंट फैक्टर को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। क्या है, हार्मोन। हार्मोनल डिफरेंसेस बिटवीन मेन एंड वुमेन कैन अफेक्ट हार्ट रेट। यानी हार्मोनल डिफरेंसेस की वजह से क्या होगा, यहाँ पे हार्ट रेट इन्फ्लुएंस होगा। कैसे, कि वुमेन में होता है एस्ट्रोजन कैन इंक्रीज हार्ट रेट। अब देखो कि वुमेन में है एस्ट्रोजन, ये क्या कर रहा है, हार्ट रेट को इंक्रीज कर रहा है। ठीक है, वाइल टेस्टोस्टेरोन में स्लाइटली लोअरिंग इफेक्ट, थोड़ा सा क्या है, हार्ट रेट को कम कर दे रहा है। ठीक है, और हार्ट एस्ट्रोजन क्या कर रहा है, हार्ट रेट को बढ़ा रहा है। अब यहाँ देखो ये होता है फीमेल में, और यहाँ मिल रहा है ये मेल में। यानी हार्मोन के वजह से ये हार्ट रेट इन्फ्लुएंस होता हुआ दिख रहा है। और वो ये हार्मोन किसके वजह से इन्फ्लुएंस है, जेंडर की वजह से। अब आ जाते हैं बॉडी कंपोजिशन। ये क्या है, मेन जनरली हैव मोर मसल मास एंड लेस बॉडी फैट देन वुमेन विच कैन इन्फ्लुएंस हार्ट रेट। अब यहाँ पे क्या होता है कि मसल मास ज्यादा होता है और यहाँ पे फैट कम होता है। तो वो मेन में क्या होता है, वुमेन में ये उसका उल्टा होता है। वुमेन में जो होता है फैट ज्यादा होता है, फैट ज्यादा होता है, और मसल मास जो है ना वो थोड़ा कम होता है। किसमें, फीमेल में कम होता है। लेकिन मेन में क्या होता है कि मसल मास ज्यादा होता है और बॉडी फैट कम होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, हार्ट रेट में चेंजेस होता है, वो एक्चुअली बढ़ाता है। ठीक है, अब हार्ट साइज क्या है, वुमेन्स हार्ट टेंड टू बी स्लाइटली स्मॉलर देन मेन which can lead to slightly higher resting heart rate. Okay, women heart tends slightly to be smaller than men's which can lead to slightly higher resting heart rate. ठीक है, तो हायर हार्ट रेट जो रेस्टिंग हार्ट रेट जो है नॉर्मल कंडीशन में जो है हार्ट रेट ज्यादा होता है। क्यों, क्योंकि है ना स्लाइटली स्मॉलर देन मेन। अब हार्ट का साइज कम है, जिसकी वजह से क्या होगा, रेट ज्यादा होगा, यानी नंबर ऑफ बीट ज्यादा करेगा। एज कि क्या होता है कि जब बर्थ ले रहा होता है तो उस टाइम हार्ट रेट ज्यादा होता है, और स्लाइटली एज बढ़ने के साथ साथ क्या होता है कि हार्ट रेट कम होता है हेल्दी कंडीशन में। हाँ, अगर वहां पे फिर एबनॉर्मलिटीज अगर आ गई तो वो फिर हाइपरटेंशन वाला पेशेंट अगर मिल गया एज के साथ वाला, तो वहां पे ये कंडीशन फिर चेंज हो जाता है। पर नॉर्मली क्या होता है, बढ़ते एज के साथ हार्ट रेट कम होता है। टेम्परेचर का क्या रोल है, ये हम लोग थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। टेम्परेचर एंड हार्ट रेट अ कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बोलूंगा, इसलिए आपके लिए इंक्लूड किए हैं। टेम्परेचर कैन स्लाइटली इन्फ्लुएंस हार्ट रेट इन ह्यूमंस। हियर इज ब्रेकडाउन ऑफ हाउ, कैसे कैसे होता है। तो पहला हम लोग देख लेते हैं क्या, थर्मो रेगुलेशन। व्हेन बॉडी टेम्परेचर राइजेस, एग्जांपल ड्यूरिंग एक्सरसाइज और इन हॉट एनवायरनमेंट, द हार्ट रेट इंक्रीजेस टू इंप्रूव ब्लड फ्लो एंड फैसिलिटेट हीट डिसिपेशन।
ओके अब होता क्या है थर्मोरेगुलेशन में, क्या था कि बॉडी टेम्परेचर जो होता है ना जब बढ़ता है, यानी बॉडी का जब टेम्परेचर बढ़ता है ड्यूरिंग, अब कब कब बढ़ता है, तो जब एक्सरसाइज कर रहे हो या फिर गर्म इन्वायरमेंट हो, हॉट इन्वायरमेंट हो, उस टाइम क्या होगा, हार्ट रेट इंक्रीज करेगा। क्यों? टू इम्प्रूव ब्लड फ्लो। अब ब्लड फ्लो बढ़ेगा, इससे क्या होगा, हीट को स्प्रेड करके उसको बॉडी से बाहर भी तो निकालना है। अब बॉडी के टेम्परेचर को मेन क्या, थर्मोरेगुलेशन। थर्मोरेगुलेशन को बेसिकली ऐसे समझिए कि जब क्या होता है कि हम लोग को बॉडी का टेम्परेचर कम करना है या फिर बॉडी के टेम्परेचर को नॉर्मल लेवल पे रखना है। अब हम लोग एक्सरसाइज कर रहे हैं या फिर हॉट इन्वायरमेंट में आ गए, वहां पे क्या होगा कि यहाँ पे बॉडी टेम्परेचर बढ़ा हुआ है जो बॉडी के लिए हेल्दी नहीं है, अनहेल्दी कंडीशन है, तो बॉडी क्या करेगा, हार्ट रेट को बढ़ा देगा। हार्ट रेट को बढ़ाएगा तो ब्लड का फ्लो बढ़ेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि ब्लड के फ्लो बढ़ने की वजह से क्या होगा कि वहां पे हीट स्प्रेड होगा, हीट स्प्रेड होगा। तो हीट तो स्प्रेड हो रहा है लेकिन यहाँ पे हार्ट रेट तो बढ़ गया ना, यानी टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर के बढ़ने की वजह से क्या हुआ कि हार्ट रेट बढ़ गया। ओके, कन्वर्सली व्हेन द बॉडी टेम्परेचर ड्रॉप्स इन कोल्ड वेदर द हार्ट रेट स्लो टू कंजर्व हीट। यही कंडीशन उल्टा हो जाता है। क्या हुआ कि जब टेम्परेचर कम हो गया, फॉर एग्जांपल कि किसी कोल्ड रीजन में हम लोग चले गए, वहां पे क्या होगा कि अब हीट लॉस से बचाना है बॉडी को, तो क्या करेगा, हार्ट रेट स्लो हो जाएगा, तो हीट को बचाएगा। अब टेम्परेचर में अगला आता है मेटाबॉलिक रेट। से क्या है, हायर टेम्परेचर इंक्रीज मेटाबॉलिक एक्टिविटी विच इन टर्न रिक्वायर्स मोर ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स, दिस इंक्रीज डिमांड्स लीड टू फास्टर हार्ट रेट। ठीक है, अब किसी का मेटाबॉलिक रेट बढ़ा हो, ठीक है, तो हायर टेम्परेचर इंक्रीज, अब टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है, तो मेटाबॉलिक रेट ही बढ़ गया, टेम्परेचर बढ़ा तो मेटाबॉलिक रेट बढ़ा। अब मेटाबॉलिक रेट के बढ़ने की वजह से क्या होगा कि डिमांड बढ़ गया, किसका, डिमांड बढ़ गया ऑक्सीजन का और न्यूट्रिएंट्स का। अब ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स का डिमांड बढ़ा तो फुलफिल कौन करेगा, ब्लड करेगा, और ब्लड को वहां तक पहुंचने में कौन हेल्प करेगा, हार्ट का पंपिंग एक्शन, यानी हार्ट का पंपिंग एक्शन। इस हार्ट के पंपिंग एक्शन की मतलब क्या हुआ कि हार्ट रेट बढ़ाएंगे, यानी हार्ट का बीट करने का नंबर वो बढ़ाएंगे तो जल्दी से जल्दी ब्लड पहुंचेगा, और जल्दी जल्दी ब्लड पहुंचेगा तो फिर वहां पे ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स का सप्लाई मेंटेन होगा। यही कंडीशन उल्टा कर देते हैं कब, लोअर टेम्परेचर के टाइम। क्या, लोअर टेम्परेचर डिक्रीजेस मेटाबॉलिक एक्टिविटी। अब टेम्परेचर कम है तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम होता है, अब मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम है तो वो रिड्यूस कर देता है नीड ऑफ ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स के नीड को कम करता है, जिसकी वजह से हार्ट रेट भी स्लो होता है। यानी टेम्परेचर कम होगा तो क्या होगा, हार्ट रेट भी कम होगा। अब आ जाते हैं वैसो डायलेशन और वैसो कंस्ट्रिक्शन। इन वार्मर टेम्परेचर ब्लड वेसल्स डायलेट टू इंक्रीज ब्लड फ्लो टू द स्किन एंड प्रमोट हीट लॉस। ठीक है, अब जहां पे वार्मर टेम्परेचर है, यानी कहीं अगर हम फॉर एग्जांपल हॉट डेजर्ट में चले गए, ठीक है, वहां पे टेम्परेचर ज्यादा है तो वहां पे ब्लड वेसल्स क्या होगा, डायलेट होगा, जिसको हम लोग वैसो डायलेशन कहते हैं, टू इंक्रीज ब्लड फ्लो टू द स्किन। अब ब्लड फ्लो, अब ब्लड वेसल्स का डायलेट हो रहा है तो ब्लड फ्लो स्किन में बढ़ जाएगा, इसके वजह से क्या होगा, हीट लॉस होगा। अब जाहिर सी बात है कि ब्लड का स्प्रेड बढ़ जाएगा, अब सरफेस एरिया स्प्रेड बढ़ा दे रहे हैं, जिससे क्या होगा, हीट लॉस होगा, और इसके वजह से क्या होगा, हार्ट रेट जो होगा बढ़ जाएगा। ठीक है, इंक्रीज फ्लो ऑफ ब्लड लीड्स टू फास्टर हार्ट रेट, ये इंपॉर्टेंट है ना। अब वही इसका उल्टा कर लेते हैं, कोल्डर टेम्परेचर में ब्लड वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट होगा, क्यों, क्योंकि हीट लॉस से बचाना है। अब इस हीट लॉस से बचाना है, ठीक है भाई, हार्ट रेट को कम कर दो, है ना। अब आ जाते हैं हार्मोनल इन्फ्लुएंस। हार्मोन्स लाइक एड्रेनालिन और एड्रेनालिन इंक्रीज हार्ट रेट इन रिस्पॉन्स टू टेम्परेचर चेंजेस, पर्टिकुलरली इन कोल्ड इन्वायरमेंट। कोल्ड इन्वायरमेंट में ये सारे चेंजेस होते हैं। अब बेसिकली स्ट्रेस और वो सारा कंडीशन यहाँ पे आ जाता है टेम्परेचर की वजह से, जिसके वजह से यहाँ पे ये सारे चेंजेस होते हैं। हम लोग ऑटोनॉमिक एक्टिविटी वो पिछले लेक्चर में, सर्कुलेटिंग हार्मोन, एक्टिविटी, जेंडर, एज, टेम्परेचर, बैरो रिसेप्टर, इसको हम लोग ये ब्लड प्रेशर वाले रेगुलेशन में अच्छे समझेंगे। अब थोड़ा सा इमोशनल स्टेट को भी समझ लेते हैं कि ये किसी एग्जाम में तो नहीं आएगा बट एक नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के लिए रिक्वायर्ड है, तो मैंने इसलिए इसको इंक्लूड किया है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद होगा, पसंद आ रहा है तो वीडियो लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स, फैमिली ग्रुप, जहाँ भी जो भी हेल्थ एंथुजियास्ट होंगे उनके साथ ये लेक्चर जरूर शेयर करें। इमोशनल स्टेट एंड हार्ट रेट, इससे क्या क्या रिलेशन है, स्ट्रेस और एंजाइटी में क्या होता है। इंक्रीज हार्ट रेट व्हेन एक्सप्रेस स्ट्रेस और एंजाइटी, आवर बॉडी एक्टिवेट fight or flight response. This triggers the release of adrenaline and cortisol, which increase heart rate to prepare body for a perceived threat. Chronic, ठीक है, होता है क्या कि जब फाइट फ्लाइट वाला रिस्पॉन्स आता है तो उस पर क्या होता है कि यहाँ पे एड्रेनालिन का सिक्रेशन होता है और कॉर्टिसोल का, जो क्या होता है, हार्ट रेट को बढ़ाता है, यानी उस थ्रेट से बचने के लिए। तो यहाँ पे हो गया ना कि स्ट्रेस की वजह से और एंजाइटी की वजह से, क्रॉनिक ये इसके वजह से क्या होगा कि हार्ट रेट बढ़ गया, है ना। अब क्या है, क्रॉनिक स्ट्रेस, प्रोलॉन्ग स्ट्रेस कैन लीड टू सस्टेन हाई
हार्ट रेट विच कैन कॉन्ट्रीब्यूट टू कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम। अब क्रॉनिक स्ट्रेस है, कहते हैं चिंता चिता के समान है। अब लंबे टाइम तक आप स्ट्रेस में रहेंगे, उसके वजह से क्या होगा, आपका हाई हार्ट रेट होगा। अब ये हाई हार्ट रेट क्या होगा, कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम होगा, यानी हार्ट से रिलेटेड और वेसल से रिलेटेड आपको डिजीज या प्रॉब्लम हो सकता है, यानी स्ट्रेस नहीं ले। हैप्पीनेस एंड एक्साइटमेंट, ये क्या है, इंक्रीज हार्ट रेट, क्या है, पॉजिटिव इमोशंस लाइक हैप्पीनेस एंड एक्साइटमेंट कैन एलिवेट हार्ट रेट, दिस इज ऑफन accompanied by feeling of energy and enthusiasm। ठीक है, जाहिर सी बात है कि जब हम लोग खुश होते हैं तो उस वक्त भी हार्ट रेट बढ़ रहा होता है, एक्साइटमेंट के टाइम में भी हार्ट रेट बढ़ रहा होता है। सैडनेस और डिप्रेशन के टाइम क्या है, तो सैडनेस और डिप्रेशन के टाइम डिक्रीज हार्ट रेट, फीलिंग्स ऑफ सैडनेस एंड डिप्रेशन कैन समटाइम्स लीड टू स्लोअर हार्ट रेट, दिस इज ऑफन एसोसिएटेड विद लैक ऑफ मोटिवेशन एंड रिड्यूस एनर्जी लेवल। जब सैडनेस और डिप्रेशन वाले कंडीशन में क्या होता है, हार्ट रेट कम हो जाता है, बस यही समझना है। एंगर, उस वक्त क्या होता है, हार्ट रेट कम हो जाता है। फीलिंग्स ऑफ सैडनेस एंड डिप्रेशन कैन समटाइम्स स्लोअर हार्ट रेट। ठीक है, अब एंगर रेज में इंक्रीज हार्ट रेट, एंगर एंड रेज कैन ट्रिगर अ स्ट्रॉन्ग फाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स लीडिंग टू रैपिड इंक्रीज ऑफ हार्ट रेट। एंगर और जब गुस्सा में हम लोग होते हैं उस वक्त भी हार्ट रेट बढ़ रहा होता है। यानी हम लोग ये बेसिकली 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझे किस तरीके से इमोशंस इन्फ्लुएंस करता है हार्ट रेट को। अगर हार्ट रेट बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई होप आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो जरूर उसे लाइक करें और शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक जरूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।